रोम रोम भाइयों। अरे मेरे यार, मेरे दोस्त मुझे छोड़कर कहाँ चले गए तुम? रुको जरा, सबर रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ यार पप्पा तू तो मार खवाए दे बैठो। बैठाओ इनको सही से। मैं इधर इधर आओ यार, आप मुझे इंजेक्शन लगाना है, इधर आओ। आओ पहले इंजेक्शन